दुश्मनी के हजारों दर्जे हैं, दुश्मनी के हजारों दर्जे हैं, आखिरी दर्जा रिश्तेदारी है। हदीस बुखारी कहते हैं दोस्त वो है जिसके साथ आप बैठे और कोई गुफ्तगू नहीं हो रही लेकिन आप खुश हैं कि वो पास बैठे हैं। ये दोस्त खुद से भी रूठ गया है एक शख्स, इतना टूट गया।